गाइस, अगर आपको इंग्लिश में किसी को ये कहना हो कि भाई सच बता दो या सच स्वीकार कर लो या ईमानदारी से सब कुछ बता दो या सच बोल दो, तो आप उन्हें कैसे कहोगे? वेल, इसके लिए एक स्पेशल फ्रेज है एंड दैट इज कम क्लीन। आपने शायद ये कुछ मूवीज और शोज में तो सुना ही होगा। तो चलिए आज इसे डिटेल में समझते हैं, इसका यूज कैसे करना है ये भी समझते हैं। कम क्लीन का हिंदी में सीधे सीधा मतलब यही होता है कि जो सच छिपाया हुआ है उसे खुलकर बता दो। कोई चीज जो छुपाई हुई है, जो सच है, वो स्वीकार कर लो। अब चलिए इसे एग्जांपल्स के द्वारा समझते हैं। He finally came clean about what happened. यानी उसने आखिरकार सच बता ही दिया कि क्या हुआ था। You should come clean and tell them the truth. यानी तुम्हें सच बोल देना चाहिए एंड उन्हें सब कुछ बता देना चाहिए। She came clean about breaking the glass. यानी उसने ग्लास तोड़ने के बारे में सब सच बता दिया। It's better to come clean now than later. यानी बाद में सब बताने से अच्छा है कि आप अभी सच बता दें। He refused to come clean about the mistake. यानी उसने अपनी गलती के बारे में सच बताने से मना कर दिया। गाइस, इसी तरह से मॉडर्न एंड बढ़िया से इंग्लिश फटाफट से सीखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए एंड मुझे इस पे से अलग अलग सेंटेंसेस बना के कमेंट्स में भी भेजिए।